अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। बिकॉज इस चैनल में मैं जमीला आप सबको एक बार फिर खुशामदीद कहती हूँ। सॉरी, काफ़ी दिनों से मैं अपनी वीडियो को अपलोड नहीं कर सकी। मेरी बेटी बीमार थी और मेरे हस्बैंड भी बीमार। मौसम तब्दील हो रहा है तो इस वजह से बहुत लोग बीमार हो रहे हैं, तो ऐसी ही बीमारी मेरे घर में भी थी। तो इस वजह से मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसी रेमेडी जिसमें आप इस ठंड से बच सकते हैं। नज़ला, ज़ुकाम, खांसी कुछ भी हो तो आपको आराम आ सकता है। हमेशा की तरह आपने जो चीज़ें मैं बताऊंगी वो लेनी आपने घर में ही है। व्यूअर्स, चाय की वजह से कभी किसी की सर्दी खांसी ठीक हो सकती है? जी हाँ, हो सकती है, अगर आप उसको उस तरीके से इस्तेमाल करें जैसे मैं आपको बताऊं। तो चलें बताती हूँ मैं आपको चाय बनाने का तरीका। उसके लिए आपको चाहिए दूध। जो आप इस्तेमाल करते हैं आप वही दूध ले लें। फ्रेश मिल्क ले लें या आप दूसरा ले लें, वो आपकी मर्ज़ी है। चाय की पत्ती चाहिए, चीनी चाहिए और एक चीज़ इसमें आपने ऐड करनी है, वो है खसखास। खसखास को आपने लेना है, उसको अच्छे से साफ़ करना है। 2 कप पानी लें और उसमें आप डाल दें 1 छोटी चाय की चम्मच जो है वो आप उसमें डाल दें खसखास और उसको पकने दें। उसको इतना पकने दें कि 1 कप पानी रह जाए। अब आप इसमें डालेंगे थोड़ी सी पत्ती, जितनी आपको चाय के लिए ज़रूरत है उतनी पत्ती डालें। उसका जब हल्का सा रंग निकल आए तो आप उसमें डाल दें दूध। अब इनको अच्छी तरह से जोश आने दें। इसके बाद बिल्कुल आखिर में आपने डालनी है चीनी। चीनी आपने उतनी लेनी है जितनी आप चाय के लिए इस्तेमाल करते हैं। अब आपकी हो गई है चाय तैयार। उसको डालें कप में और पी लें। दिन में 2 बार पिएँ। 3 से 4 दिनों में आपका नज़ला, ज़ुकाम, खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।